एवरीवन वेलकम टू चैनल। क्या चल है आप सभी लोगों के? होप कि आप लोग सभी खैरियत होंगे। आज की इस क्विक वीडियो में आप लोगों को बताने लगा हूं कि आप लोग किस तरह से अपनी जो व्हाट्सएप है उस पर आप लोगों को जो नोटिफिकेशन आते हैं उसकी किस तरह से रिंगटोन चेंज कर सकते हैं। नोटिफिकेशन की रिंगटोन चेंज करना सिखा रहा हूँ, वो आप लोग किस तरह से चेंज कर सकते हैं। सिंपल लोगों ने सबसे पहले अपने व्हाट्सएप एप्लीकेशन को फाइंड करना है। देन आप लोग उसके ऊपर होल्ड प्रेस करके रखेंगे। होल्ड प्रेस करने के बाद इधर से ऐप इन्फो का ऑप्शन आ जाएगा। आप लोग सिंपली सेटिंग्स में रिडायरेक्ट हो जाएंगे और उसके बाद आप लोग सिंपली से इधर मैनेज नोटिफिकेशंस का ऑप्शन आ रहा है। आप लोग मैनेज नोटिफिकेशंस पर क्लिक करेंगे और इधर आप लोगों को मैसेज नोटिफिकेशन का ऑप्शन आ रहा है। ठीक है, आप लोग सिंपली से फाइंड कर लेंगे, मैसेज नोटिफिकेशन होगा और आप लोग उसके ऊपर टैप कर लेंगे। सिंपली से टैप करने के बाद इधर से आप लोगों को मैनेज नोटिफिकेशन के अंदर रिंग टोन का ऑप्शन आ रहा है। ठीक है, यू कैन सिलेक्ट योर रिंग टोन। आप लोग कोई भी अपनी रिंग टोन सेलेक्ट कर सकते हैं। ये देखें, नन कर सकते हैं, मतलब कोई भी ना हो, या सिंपल कर सकते हैं, या कोई भी जैसे आप लोग सेलेक्ट कर सकते हैं, वट एवर यू वांट। ठीक है, सो इधर से आप लोग सेलेक्ट कर सकते हैं और आप लोगों की रिंगटोन चेंज हो जाएगी। सो थैंक यू सो मच फॉर वाचिंग दिस वीडियो। और आप लोगों ने व्हाट्सएप की कॉल की रिंगटोन चेंज करनी है तो वो वीडियो का लिंक कमेंट में पिन कर रहा हूँ, आप लोग देख सकते हैं।